Good morning, dear students. So today we start from the last class. I have taught you about 50 questions. Now come to 51 questions. That is the objective questions of ISRO. The Bikram Sarabhai questions of 2016. So now the first question on your screen is the reading accuracy of engineering steel rule. The reading accuracy of engineering steel rule, that is your given 1 mm, 0.01 mm, 0.5 mm and 0.01 mm. So answer is your 0.5 mm, that is also least count of the steel rule. So you can answer, that is the 52, your answer is C. 52, answer is your C. Okay, next one is least count of, next question is least count of common vernier caliper. Least count of common vernier caliper, that is your 0.02 mm. That is your 0.02 mm. Answer is B, 53B. The next one is, next question is, choose the drilling machine for drilling the multiple hole of larger diameter. Multiple hole of the larger, answer is your sensitive bench drill machine, pillar drill machine, column drill machine and the radial drill machine. So the answer is the multiple machine. Question number ke saath koi bhi aap comment mein jo bhej rahe hain, question ke number ke saath aap bhejiye. Okay, so that is 54, answer is your रेडियल ड्रिलिंग मशीन. द आंसर इज रेडियल. इफ अगर क्वेश्चन देता प्रोग्रेसिवली, प्रोग्रेसिवली वी कैन डन द ड्रिलिंग ऑपरेशन, प्रोग्रेसिवली मेक द होल ऑपरेशन, दैट इज योर गैंग ड्रिल मशीन. प्रोग्रेसिवली एक ऑपरेशन के बाद अगर दूसरा ऑपरेशन होता जाएगा, उस ऑपरेशन को कोई ड्रिलिंग मशीन में क्या बोला जाएगा, गैंग ड्रिल मशीन. अगर एट ए टाइम होगा, एट ए टाइम द नंबर ऑफ होल्स कैन बी प्रोड्यूस, दैट इज योर मल्टी स्पिंडल ड्रिल मशीन. और इसमें हम लोग क्या दिया है, लार्ज डायमीटर दिया है. तो आंसर इज योर डी, रेडियल ड्रिल मशीन. रेडियल ड्रिल मशीन में क्या होता है खासियत, उसका जो कोलेंट बॉक्स है वो टेबल के बेस में रहता है और रेडियल में दो मोटर रहता है, एक तो आपका पिलर के लिए है और एक तो स्पिंडल हेड के लिए. इस रेडियल ड्रिल मशीन में क्या होता है, इट इज यूज फॉर द हैवी ड्यूटी एंड रेडियल ड्रिल का जो स्पिंडल होता है दैट इज क्लॉक वाइज एंड एंटी क्लॉक वाइज मूवमेंट. क्लियर. देन नेक्स्ट वन इज By smelting the iron ore, get gas, cast iron, pig iron, wrought iron and the low carbon steel. The answer is your pig iron. By smelting the iron ore, get, that is your pig iron. Pig iron ore, एक बार एक क्वेश्चन आता है, pig iron को हम लोग कौन सा blast furnace, कौन सा furnace में यूज किया जाता है, that is your blast furnace, can produce by the blast furnace and cast iron by cupola furnace and wrought iron by your puddling furnace. Clear. Next one. Heat treatment of the steel obtain the softness, improve the machine ability, increase the ductility to relieve the internal stress, to refine the grain size, to refine the grain size, that is your annealing, tempering, nitriding, hardening. So ability, increase the ability of the machine ability, that is your annealing process. मैं heat and treatment class में बोला हूँ, annealing and normalizing जो चीज है वो हम लोग का किसमें आ जाता है, 56 का A रहा आपका आंसर. तो अनिलिंग जो नॉर्मलाइजिंग है वो क्या है, इक्विलिब्रियम मेथड ऑफ द हीट ट्रीटमेंट. और जो नाइट्राइडिंग रहा वो क्या रहा, इट इज ए पार्ट ऑफ द गैस हार्डनिंग. नाइट्राइडिंग में क्या रहेगा, एमोनिया गैस दिया जाएगा, इसमें इंक्रीज ऑफ द नाइट्रोजन गैस रहेगा. उसके बाद नाइट्राइडिंग में क्या रहेगा, सॉल्ट बाथिंग नाइट्राइडिंग रहेगा, एयर नाइट्राइडिंग रहेगा. हार्डनिंग जो क्या रहेगा, हार्डनिंग इज ए नॉन इक्विलिब्रियम ऑफ द हीट ट्रीटमेंट. हार्डनिंग इज ए नॉन इक्विलिब्रियम ऑफ द हीट ट्रीटमेंट. इसमें क्या होगा, अब्जॉर्प्शन रहेगा, कटिंग एबिलिटी बढ़ेगा. That is depends upon the percent of the carbon. That is depends upon the percent of the carbon. Okay. So annealing can used to be. अगर पूछा गया internal stress को relieve करेगा, आप before the machining कौन सा operation होगा, normalizing. Clear. Then next was the size of engineering vice. The size of engineering vice specified by, the size of the engineering vice can be specified by diameter of the handle, कोई दरकार नहीं है.
गैप बिटवीन द जॉ, ये किस केस में दरकार है हम बताएंगे तुमको। और उसके बाद आ जाता है आपका लेंथ ऑफ द स्पिंडल, ये भी दरकार नहीं है। अब आ जाता है विड्थ ऑफ द जॉ, आंसर जो रहेगा आपका विड्थ ऑफ द जॉ रहेगा। अगर आपका क्वेश्चन में, इसको ध्यान दीजिए, अगर आपका क्वेश्चन में विड्थ ऑफ द जॉ नहीं है, उसमें पूछा गया ओपनिंग ऑफ द जॉ, जॉ कितना खुल सकता है, कितना तक जॉ खुल सकता है, ये भी आंसर हो सकता है। इन केस ऑफ अगर ये ऑप्शन रहा, विड्थ ऑफ द जॉ अगर ऑप्शन रहा, तो उस जगह में हम लोग ओपनिंग ऑफ द जॉ लिख सकते हैं। रहा तो अगर दोनों दिया है तो विड्थ ऑफ द जॉ इज प्रेफरेबल। ओके, नाउ स्क्राइबर इज मेड ऑफ, स्क्राइबर इज ए मार्किंग टूल, स्क्राइबर इज ए मार्किंग टूल। इसका एक पॉइंट क्या होता है, पेंट रहता है। दूसरा पॉइंट क्या होता है, स्ट्रेट रहता है। इसको मार्किंग किया जाता है स्टील के ऊपर। ओके, इसको मार्किंग किया जाता है स्टील के ऊपर, इसको मार्किंग किया जाता है। और स्क्राइबर को जो बॉडी पार्ट है, दैट इज हैविंग द नॉलिंग सरफेस एंड द टिप पार्ट 3 to 10 degree, द इंक्लाइन सरफेस ऑफ द पॉइंट एंगल, एंड स्क्राइबर कैन बी मेड ऑफ हाई कार्बन स्टील। कोई भी चीज को, जैसे हम लोग कटिंग टूल हो गया ना, मैक्सिमम कटिंग टूल को हम लोग हाई स्पीड स्टील में यूज करते हैं। जैसे कोई होल्डिंग कैपेसिटी है, मार्किंग कैपेसिटी, तो उसको हम लोग इतना कॉस्टली क्यों बनाएंगे? व्हाई विल मेक दैट कॉस्टली? सो दैट वी कैन गो फॉर द हाई कार्बन स्टील। ओके, नेक्स्ट वन इज सरफेस गॉज। सरफेस गॉज क्या है? सरफेस गॉज इज मार्किंग टूल्स, कटिंग टूल्स, ड्रिलिंग टूल्स, क्लैंपिंग टूल। मार्किंग टूल तो होगा पक्का, क्यों? सरफेस गॉज में हम लोग क्या होता है, हम लोग को टूल्स को, जॉब को मार्किंग करते हैं। ओके, इसका अदर नाम क्या है? स्क्राइबिंग ब्लॉक। इसका अदर नाम क्या है? स्क्राइबिंग ब्लॉक। जैसे लेथ का, तो लेथ में कोई जॉब को हम सेंटरिंग कर रहे हैं, उसको मैग्नेटिक बेस है, उसको रख के जो सेंटरिंग किया था, दैट इज योर सरफेस गॉज, दैट इज ऑल्सो मार्किंग टूल। ओके, सो द अदर नेम इज स्क्राइबिंग ब्लॉक। द नेक्स्ट वन इज स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ माई स्टील, दैट इज योर 7.8। इसको याद रखना है 7.8, इसको यूनिट इसमें छोड़ दिया है। अगर यूनिट पूछा जाता है उसमें, तो डेंसिटी क्या है, मास पर वॉल्यूम, तो इसका क्या हो जाएगा, केजी पर मीटर क्यूब और ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ये दो चीजें आ जाएगा यूनिट में, हो गया। तो इसमें ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब रहेगा। अगर एमकेएस में दिया है, सीजीएस सिस्टम में दिया है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, अगर एमकेएस में दिया है केजी पर मीटर क्यूब। किसका? डेंसिटी। डेंसिटी इक्वल टू मास पर वॉल्यूम। ओके, यहाँ पे जो वॉल्यूम है, मतलब भी मतलब कोई वेलोसिटी याद मत रखिए, वॉल्यूम दैट मीन्स लेंथ इंटू ब्रेथ इंटू हाइट। ओके, वेरी गुड। देन योर द फाइल यूज फॉर फाइलिंग द वुड, नेक्स्ट क्वेश्चन इज द फाइल यूज फॉर फाइलिंग द वुड, रबर एंड लेदर, दैट इज बास्टर्ड फाइल, डबल कट फाइल, रैप्स कट फाइल एंड सिंगल कट फाइल। वेरी क्लियरली यू कैन गो फॉर द रैप्स कट फाइल। रैप्स कट फाइल टीथ कैसे रहता है, फाइल क्लास में बताया हूं, वो थोड़ा थोड़ा क्या होता है, ट्रायंगुलर शेप का रहेगा। ओके, दैट इज कॉल्ड योर रैप्स कट फाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन इज द थ्रेड डेजिग्नेटेड M12 एंड 1.2 इज डेजिग्नेटेड, क्या है दिया है, 1.25 M12 1.25 है, M12 दिया है, M12 इंटू 1.25 है, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, M12 क्या है, मेजर डायमीटर, M12 इज मेजर डाया, एंड दिस वन इज 1.25 इज योर पिच, रिमेंबर 1.25 इज योर पिच। ओके, नेक्स्ट वन इज पिच ऑफ द थ्रेड, 1.25 क्या डेजिग्नेट करता है, पिच ऑफ द थ्रेड। नेम ऑफ द इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर चेकिंग द गैप बिटवीन द टू मेटिंग पॉइंट, ये क्वेश्चन बहुत बार 99 आप लोग एग्जाम में, कंपिटिशन एग्जाम में देखे होंगे। दैट इज कॉल्ड योर रेडियस गॉज, फिलर गॉज, फिलेट गॉज, ड्रिल गॉज। फिलर गॉज आंसर इज योर फिलर गॉज। अगर आंसर फिलर गॉज नहीं देके आप लोग को दे दिया है क्लियरेंस गॉज, ये भी फिलर गॉज का अदर नेम है। अगर दे दिया क्लियरेंस गॉज, ये भी फिलर गॉज का अदर नेम है। रेडियस गॉज में हम लोग क्या होता है, रेडियस गॉज में हम लोग कोई कन्वेक्स और कर्वेस का कोना का जो कर्व सरफेस है, इसका कोना नापने के लिए, कोई कोण को नापने के लिए, कन्वेक्स या कन्केव से नापने के लिए हम लोग क्या करते हैं, रेडियस गॉज यूज करते हैं। रेडियस गॉज का अदर नेम क्या है, फिलेट गेज। उसके बाद है ड्रिल गॉज। ड्रिल गॉज में क्या होगा, डायमीटर ऑफ द ड्रिल, डायमीटर ऑफ द ड्रिल हम लोग नापेंगे। ड्रिल पॉइंट गज में क्या होगा, ड्रिल का ग्राइंडिंग एंगल, उसका पॉइंट, ड्रिल पॉइंट गज का एंगल कितना रहता है, बहुत बार एग्जाम में पूछा है, 121 degree। ओके, ड्रिल गज में हम लोग डायमीटर ड्रिल का नापेंगे। क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज
द प्रोसेस ऑफ एनलार्जिंग एंड फिनिशिंग द होल्स, ये भी बहुत बार एग्जाम में आया है, द प्रोसेस ऑफ द एनलार्जिंग एंड फिनिशिंग द होल्स, दैट इज योर काउंटर बोरिंग, काउंटर सिंकिंग, रिमिंग एंड स्पॉट फेसिंग. सो आंसर इज योर रिमिंग. एनलार्जिंग एंड फिनिशिंग करने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे? रिमिंग को यूज करेंगे. ओके, काउंटर सिंकिंग में क्या होगा? डीबोरिंग द होल्स होगा, है? इंसर्टिंग टू काउंटर सिंकिंग का स्क्रूज लगने के लिए यूज किया जाएगा. काउंटर बोरिंग को थ्रू करने के लिए, हेड सॉकेट के लिए यूज किया जाएगा. उसके बाद स्पॉट फेसिंग क्या होगा? फ्लैट सरफेस का कोई वॉशर देने के लिए इसको यूज किया जाएगा. और स्पॉट फेसिंग में फ्लाई कटर यूज होता है, इसको याद रखिएगा. स्पॉट फेसिंग में फ्लाई कटर यूज होता है मैक्सिमम. नेक्स्ट वन इज किसको? द प्रोसेस ऑफ एनलार्जिंग एंड फिनिशिंग ऑफ द होल्स इज नोन एज काउंटर बोरिंग, काउंटर सिंकिंग, रिमिंग एंड द स्पॉट फेसिंग. ये चार जो ऑपरेशन है, रिमिंग ऑपरेशन में हम लोग क्या होता है, जितना भी आपका ऑपरेशन लिखा हुआ ना, हर ऑपरेशन का पहले क्या होगा, आपका ड्रिलिंग होना जरूरी है. ड्रिलिंग इज द फर्स्ट ऑपरेशन बिफोर दैट. सो काउंटर बोरिंग क्या है? थ्रू होल करेगा. काउंटर सिंकिंग क्या होगा? काउंटर सिंकिंग में आपका क्या रहेगा, काउंटर सिंकिंग में क्या रहेगा, ये वाला पार्ट, काउंटर सिंकिंग इस टाइप का, है ना. सो डीबरिंग द होल्स, एनलार्जिंग द माउथ ऑफ द होल्स, है, चैम्फरिंग द माउथ ऑफ द होल्स, दैट इज द काउंटर सिंकिंग. इसमें काउंटर सिंकिंग का स्क्रू लगेगा, सॉकेट लगेगा, है, इसमें सॉकेट हेड हो गया. काउंटर बोरिंग में आपका थ्रू होल्स जो है, थ्रू होल्स को एनलार्ज करने के लिए आपको काउंटर बोरिंग यूज किया जाएगा. उसके बाद स्पॉट फेसिंग के लिए कोई भी वॉशर का हेड हो, कोई बोल्ट है, इसका वॉशर हेड जो रहेगा उसको परफेक्टली सीट करने के लिए या सरफेस में परफेक्टली बैठाने के लिए हम लोग क्या करेंगे? स्पॉट फेसिंग करेंगे ऑपरेशन. क्लियर? नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन वही दिया है. नेक्स्ट क्वेश्चन ये वाला था, बॉल पेन हमर. बॉल पेन हमर जनरली यूज फॉर डैश. बॉल पेन हमर जनरली यूज फॉर रिबेटिंग वर्क. बॉल पेन हमर जनरली यूज फॉर रिबेटिंग वर्क. ओके, एंड योर आपका जो बेंडिंग के लिए हो गया, बेंडिंग के लिए हम लोग क्या करते हैं? सेट हमर यूज करते हैं. ओके, हम लोग बेंडिंग के लिए क्या करते हैं? सेट हमर यूज करते हैं. उस हिसाब से बॉल पेन हमर जनरली स्पेशल यूज फॉर द रिबेटिंग वर्क. 65 बी. नेक्स्ट 67, ये तो खत्म हुआ था ना. 67, द प्रोसेस ऑफ बिवेलिंग द एंड ऑफ द ड्रिल होल्स, बिवेलिंग द एंड ऑफ द ड्रिल होल, दैट इज योर काउंटर सिंकिंग. Bevelling the end of the drill holes, the process of producing the flat seat for the bolt head and opening the opening of the drill holes. Drill hole के पास जो bolt, जैसे मैं flat का washer बोला था, तो bolt का head को नीचे में जो washer उसको perfectly seat करने के लिए हम लोग क्या करते हैं? मैं पहले बताया था spot facing. 67 B, that is your spot facing. Okay. The combined operation of the drill counter sinking with one tool is known as dash. कंबाइन ऑपरेशन रहेगा उसको हम लोग बोलेंगे सेंटर ड्रिल. उसको हम लोग बोल रहे हैं कंबाइन ऑपरेशन जो रहेगा उसको हम लोग बोलेंगे सेंटर ड्रिल. ओके, सेंटर ड्रिल में दैट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ द ड्रिल बिट, उसको सेंटर ड्रिल हम लोग उसको बोलेंगे. ओके, उसमें सेंटरिंग भी होगा और ड्रिलिंग भी होगा, बहुत काम उसमें होगा. किसमें? सेंटर ड्रिलिंग में. गैंग ड्रिलिंग तो आप जानते हैं, गैंग ड्रिलिंग में नंबर ऑफ प्रोग्रेसिव ऑपरेशन, एक के ऑपरेशन में दूसरा ऑपरेशन होगा, गैंग ड्रिलिंग होगा. रेडियल ड्रिलिंग हम लोग को मालूम है, काउंटर बोरिंग अभी आपको बताया. ठीक, नेक्स्ट वन, एन एग्जांपल ऑफ नेचुरल एब्रेसिव. ग्राइंडिंग क्लास में शायद पहले भी अभी ग्राइंडिंग क्लास हुआ था. नेचुरल एब्रेसिव क्या है? नेचुरल भी जहां हम लोग को मिल जाता है, नेचर में मिलता है. सो सिलिकॉन कार्बाइड, टंगस्टन कार्बाइड, कोरेंडियम एंड कैल्शियम कार्बाइड. सो ऑप्शन सी इज योर आंसर, दैट इज कॉल्ड कोरेंडियम इज योर नेचुरल एब्रेसिव. क्लियर? So, corundium is your natural abrasive, that is your use for the grindings. Next one, gas holding nozzles. Very important question. Gas holding nozzles is made of aluminium, steel, brass, copper. Teen cheez hai.
तो ब्रास कॉपर में हम लोग क्या करते हैं, कंफ्यूजन हो जाते हैं ब्रास और कॉपर में, एल्यूमिनियम स्टील होगा नहीं। पहला चीज है स्टील इज हेवियर सो एल्यूमिनियम इज ए लाइटेस्ट सो बोथ टू आर नॉट एलिजिबल फॉर द वेल्डिंग टॉर्च। नाउ द कॉपर एंड द ब्रास सो टिप ऑफ द नोजल इज मेड ऑफ कॉपर। हमेशा याद रखिएगा कोई टिप ऑफ, जैसे टिप ऑफ द सोल्डरिंग आयरन मेड ऑफ कॉपर, क्योंकि हाईली थर्मल कंडक्टिविटी है, हीट को बहुत जल्दी ऑब्जर्व करेगा और बहुत जल्दी हीट को छोड़ देगा। ओके, इट इज इजीली ऑब्जर्व एंड इजीली एमिटिंग, सो दैट द आंसर इज योर कॉपर। अगर पूछा गया नोजल का जो इसका ब्लो होल ब्लो पाइप, नोजल कहाँ लगता है ब्लो पाइप में, होल्डिंग में ब्लो पाइप किसने बना हुआ, दैट इज योर आंसर इज ब्रास, दैट आंसर इज योर ब्रास, बट टिप ऑफ द नोजल इज कॉपर। ओके, नेक्स्ट वन, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ माई स्टील इज 1500 डिग्री सेंटीग्रेड। जैसे मेल्टिंग पॉइंट ऑफ कॉपर हो गया 1083 हो गया, मेल्टिंग पॉइंट ऑफ का लीड हो गया, ओके टीन हो गया, टीन 232 है, लीड का कितना हो गया 3370, लीड का हो गया 3370, माई स्टील का हो गया कितना 1500, कॉपर का कितना हो गया 1083 सेंटीग्रेड। इसको याद रखिएगा, तीन चार चीज एग्जाम में आपका रिपीटेडली आता है। ठीक है, नहीं आ रहा है वीडियो को धीरे के पॉज कीजिए, हर लेक्चर को धीरे धीरे सुनिए, याद रखिए उसको। लेथ वेट बेसिकली मेड ऑफ द कास्ट आयरन, बहुत बार एग्जाम में आया है लेथ वेट मेड ऑफ द कास्ट आयरन। अगर कभी पूछ लिया लेथ वेट को कास्ट आयरन में क्यों बनाया जाता है, बिकॉज इट इज द हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, बिकॉज इट हैव हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, याद रखिएगा, बिकॉज इट हैव द हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, सो दैट कास्ट आयरन लेथ वेट इज मेड ऑफ कास्ट आयरन। ओके, नेक्स्ट वन, ए डेड सेंटर इज ए लेथ फिक्स्ड। देखो दो सेंटर रहता है लेथ में, दो ही सेंटर रहता है, एक तो लाइव सेंटर एक तो डेड सेंटर। सेंटर का एंगल कितना 60 डिग्री। लाइव सेंटर कहां लगेगा, हेडस्टॉक में जो घूम रहा है, और डेड सेंटर कहां लगेगा, टेलस्टॉक में जो सपोर्टिंग करता है, किसको लेंदी जॉब को सपोर्टिंग के लिए जो सेंटर लगता है, दैट इज कॉल्ड डेड सेंटर। डेड सेंटर हम लोग का लास्ट पार्ट में लगेगा, जैसे हम लोग लेथ को अगर दिखा दिए कोई जॉब है, बड़ा वाला जॉब है, उस जॉब में हम लोग क्या होगा, ये वाला जॉब एक तो है, यहाँ पे दो तो सेंटर लगेगा, ये वाला एक तो सेंटर है, ये वाला एक तो सेंटर गया है, ये वाला एक तो सेंटर है, और यहाँ पे एक तो सेंटर है। जो हेडस्टॉक के पास है दैट इज लाइव सेंटर, दैट इज लाइव सेंटर। जो टेलस्टॉक के पास है दैट इज योर डेड सेंटर। ओके, टेलस्टॉक के पास क्या क्या रहेगा, डेड सेंटर रहेगा और लाइव सेंटर, दोनों का एंगल कितना रहेगा 60 डिग्री। नेक्स्ट वन, देर आर द ग्रेड ऑफ द फाइल रिकमेंडेड बाय द ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। तो BIS सिस्टम में फाइल को जो हम लोग क्लासीफाई किया गया ग्रेड को कैसे होगा, देखो रफ सेकेंड स्मूथ डेड, रफ बास्टर्ड सेकेंड स्मूथ डेड, बास्टर्ड सेकेंड कट स्मूथ डेड स्मूथ, बास्टर्ड सेकेंड स्मूथ। देखो क्वेश्चन नंबर डी जो है वो कभी नहीं होगा, सो बास्टर्ड बास्टर्ड आपका जो है, बास्टर्ड आपका कौन सा दिया है, हाँ रफ बास्टर्ड सेकेंड कॉट स्मूथ एंड डेड स्मूथ, सो ऑप्शन इज योर 74B, रफ बास्टर्ड सेकेंड कॉट स्मूथ एंड डेड स्मूथ। मैं आपको हमेशा पहले बताया था इस फाइल के बारे में, रफ में क्या होगा रैपिडली रिमूविंग द मेटल, बास्टर्ड में हैवी रिड्यूसिंग द मेटल, सेकेंड कॉट में क्लोज टू फिनिशिंग द मेटल, स्मूथ में फॉर द शाइनिंग द सर्फेस, डेड स्मूथ फॉर द हाई डिग्री फिनिशिंग, डेड स्मूथ फॉर हाई डिग्री फिनिशिंग। हो गया, हर फाइल का कैटेगरीज में बता दिया, इसको कि बहुत बार आता है क्वेश्चन में सेकंड कट को कट या ग्रेड में, बहुत कंफ्यूजन, सब कोई जानते हैं लेकिन कंफ्यूजन में हरी मूड में आप लोग क्या करते हैं, सेकंड कट को कट कर देते हैं। नहीं, सेकंड कट इज अ फाइल व्हिच कैन बी डिजाइन ऑन ए ग्रेड। ग्रेड ग्रेड को कैसे स्पेसिफिक किया जाता है, बाय द नंबर ऑफ इंच पर टीथ, नंबर ऑफ द इंच पर टीथ, स्पेसिफिकेशन ऑफ द टीथ पर इंच। नेक्स्ट वन, सिलेक्ट द पंच मार्किंग द विटनेस मार्क। विटनेस मार्क के लिए हम लोग को कौन सा पंच चाहिए, हम लोग को 60 डिग्री पिक पंच। अगर डिवाइडर पॉइंट होगा, अगर डिवाइडर पॉइंट बोला गया तो उसके लिए क्या होगा 30 डिग्री। डिवाइडर पॉइंट के लिए क्या होगा 30 डिग्री पिक पॉइंट, और सेंटर पंच किस लिए होगा, मेकिंग द पायलट होल्स बिफोर ड्रिलिंग। ड्रिलिंग करने से पहले हम लोग जो ड्रिलिंग करने से पहले जो हम होल यूज करते हैं उसको हम बोलते हैं क्या,
सेंटर पंच बिफोर द ड्रिलिंग मेकिंग द पायलट होल्स। सेंटर पंच में 60 डिग्री क्या होगा विटनेस मार्क के लिए, 30 डिग्री क्या होगा फॉर द डिवाइडर पॉइंट, डिवाइडर पॉइंट जो है उसको फिक्स करके रखने के लिए हम लोग को क्या किया 30 डिग्री किया जाता है। ओके नेक्स्ट वन क्रॉस कट चिजेल, क्रॉस कट चिजेल यूज फॉर वर्किंग द लार्ज फ्लैट सरफेस, चिपिंग द एक्सेस ऑफ मेटल फॉर द कास्टिंग, चिपिंग द एक्सेस ऑफ मेटल फॉर द वेल्ड जॉइंट एंड कटिंग द क्यूवे, चिपिंग द एक्सेस ऑफ मेटल फॉर द वेल्ड जॉइंट, चिपिंग द एक्सेस ऑफ मेटल कास्टिंग एंड फ्लैट जॉइंट। सो क्रॉस कट चिजेल इज यूज फॉर योर क्यूवेज, क्रॉस कट चिजेल यूज फॉर द क्यूवेज। हाफ राउंड चिजेल बियरिंग का सरफेस का ऑयल ग्रुप बनाने के लिए, वेब चिजेल चेन ड्रिलिंग को कंप्लीट करने के लिए, हो गया लार्ज सरफेस को यूज करना है। सो फ्लैट चिजेल, ये हर चिजेल का काम अलग अलग है और आपको क्लियर किया गया है चिजेल चैप्टर में। नेक्स्ट वन क्रॉस कट 76 आंसर डी, मोस्ट सुटेबल पिच ऑफ द हेक्सो ब्लेड फॉर कटिंग दैट इज योर 0.8 mm, दैट इज फॉर योर 0.8 mm मोस्ट सुटेबल पिच ऑफ द हेक्सो ब्लेड फॉर कटिंग द थिन ट्यूबिंग सक्सेस दैट इज कॉल्ड आंसर बी 77 आंसर बी दैट इज 0.8 mm पिच। ओके नेक्स्ट वन ड्रिल जॉक फिटेड इन ए ड्रिल मशीन स्पिंडल बाय मीन्स ऑफ डैश, ड्रिल जॉक आर फिटेड इन ए ड्रिल मशीन स्पिंडल बाय मीन्स ऑफ डैश। इसको बहुत सारे लड़का क्या करें हड़बड़ी में अगर करेंगे इसको ड्रिप मार देते हैं, ये मेरा एक्सपीरियंस है मैं बता रहा हूँ। लड़का लोग आते हैं सर कर दिए इसको क्या कर दिए ड्रिप कर दिए, ड्रिप रिमूविंग है, ड्रिप क्या है रिमूविंग है। सो फिटिंग के लिए हम लोग क्या करेंगे आर्बर 78A आर्बर, ड्रिल चॉक फिटेड इन ड्रिल मशीन स्पिंडल बाय मीन्स ऑफ आर्बर ड्रिप। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ गया ड्रिप, देखिए क्वेश्चन भी जैसे सिलेबस में क्वेश्चन देता है वो ड्रिप को कहीं अब कंफ्यूज हो फिर इसके बाद ड्रिप का भी क्वेश्चन दे दिया है। रिमूविंग द ड्रिल फ्रॉम द मशीन स्पिंडल, पंचिंग द लोकेटिंग ऑफ द ड्रिल बिट्स, पंचिंग द लोकेटिंग ऑफ ड्रिल बिट क्या हो जाएगा आपका सेंटर पंच आ जाएगा, कटिंग द थिन शीट ऑफ द मेटल आपका क्या आ जाएगा ड्रिल आ जाएगा फ्लैट ड्रिल आ गया, रिमूविंग द ब्रोकन ड्रिल फ्रॉम द वर्क सरफेस इसको हम लोग क्या करेंगे एक्सट्रैक्टर में हम निकाल सकते हैं उसको बाय पिन पंच में निकाल सकते हैं उसको। सो रिमूविंग द ड्रिल फ्रॉम द मशीन स्पिंडल हम लोग क्या करते हैं ड्रिप को यूज करते हैं। ड्रिप क्या टैपर एंगल 8 से लेके 19 तक है टैपर एंगल, इट इज मेड ऑफ हाई कार्बन स्टील, इट इज मेड ऑफ सम केस अलॉय स्टील, दैट इज ड्रिप कैसा है टू टैपर जैसा। ड्रिप का चीज में फिगर एक बार बताया था ड्रिप को आपको ड्रिलिंग क्लास में, ड्रिलिंग क्लास सब हम लोग का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आप जाके चैनल को सब्सक्राइब करके उसको देख सकते हैं। ओके नेक्स्ट वन इज इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर प्रिसिशन मेजरिंग एंगल, इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर प्रिसिशन मेजरिंग एंगल्स। वर्नियर कैलिपर कभी एंगल नहीं नापता है, पहला चीज वर्नियर कैलिपर क्या होता है आउटसाइड इनसाइड डेप्थ, क्लियर। वर्नियर बेवल प्रोट्रैक्टर कैन यूज फॉर मेजरिंग द एंगल्स, माइक्रोमीटर तो नहीं होगा और कॉम्बिनेशन सेट में क्या होगा दैट इज कॉम्बिनेशन एंगल मेजरमेंट होगा, लोकेटिंग द सेंटर ऑफ द राउंड बार होगा, स्क्वायर स्क्वायर उसमें तीन हेड रहता है राउंड बार राउंड प्रोटेक्टर हेड राउंड हेड एंड द स्क्वायर हेड, स्क्वायर हेड में 90 और 45 में हम लोग सेट कर सकते हैं और स्क्वायर हेड में स्क्राइबर रहता है और उसका स्क्वायर हेड प्रोटेक्टर हेड जो है उसमें हम लोग क्या करते हैं एक तो स्पिरिट लेवल देता है लेवलिंग ऑफ द फ्लैटनेस चेक करने के लिए, वो आपका कॉम्बिनेशन सेट में आता है। इसमें तीन मेजरमेंट हो सकता है कॉम्बिनेशन में और माइक्रोमीटर में हम लोग आउटसाइड मेजरमेंट होगा आउटसाइड माइक्रोमीटर होगा इनसाइड माइक्रोमीटर है डेप्थ माइक्रोमीटर है, ये माइक्रोमीटर क्लास में आपको क्लियर किया गया है। सो द इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर द प्रिसिशन मेजरिंग एंगल्स दैट इज योर वर्नियर बेवल प्रोट्रैक्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टैंडर्ड हेलिक्स एंगल फॉर द जनरल पर्पस 27.5 डिग्री, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। द स्टैंडर्ड हेलिक्स एंगल जनरल पर्पस ऑफ द ड्रिल बिट, ड्रिल बिट का जनरल पर्पस ड्रिल बिट है दैट इज योर 27.5 डिग्री। ये भाई कोई कोई किताब में हम देखा है जैसे कोई मैकेनिकल का किताब हम देख रहा था उसमें 30 डिग्री भी दिया था ऑप्शन में, तो 27.5 नहीं था उस जगह में 30 डिग्री दिया था। सो यू कैन गो फॉर ऑल्सो 30 डिग्री, इफ दैट इज 27.5 इज नॉट अवेलेबल देन यू कैन गो फॉर द 30 डिग्री। जो क्वेश्चन जो सिलेबस जो हम लोग जो एग्जाम बनाते हैं वो तो एक ही क्वेश्चन से बनाते नहीं, बहुत सारे क्वेश्चन से बनाते हैं, कोई क्वेश्चन से 30 डिग्री आ गया था उसको 30 डिग्री अवेलेबल आपका स्मूथली इट कैन बी टेक एट। नेक्स्ट वन इंक्लूड एंगल ऑफ वी ब्लॉक 90 डिग्री, ये बहुत इंसी क्वेश्चन है बहुत बार एग्जाम आया है इंक्लूड एंगल ऑफ वी ब्लॉक इज 90 डिग्री। ओके नेक्स्ट वन डिफरेंस बिटवीन मैक्सिमम एंड द मिनिमम साइज, द मैक्सिमम
limit and the minimum limit of the size, that is your call टॉलरेंस, दैट इज योर कॉल मैक्सिमम लिमिट एंड द मिनिमम लिमिट का जो डिफरेंस है उसको क्या बोलते हैं हम लोग टॉलरेंस। टॉलरेंस अगर एक साइड में दिया गया है दैट इज योर यूनिलेटरल टॉलरेंस, अगर दोनों साइड में दिया गया है दैट इज योर बाइलेटरल टॉलरेंस। इंटरफेरेंस फीट, इंटरफेरेंस एक तो फीट हो गया आपका, इंटरफेरेंस फीट में क्या होगा आपका शाफ्ट इज मैक्स मोर देन द होल, अगर फीट बोला जाएगा, फीट क्या है द रिलेशन बिटवीन द टू मेटिंग पार्ट, द रिलेशन बिटवीन द टू मेटिंग पार्ट इज नोन एज फीट। डेविएशन चेंजेस ऑफ द डेविएशन हम लोग को दिया जाता है, डेविएशन क्या कितना प्रकार रहता है, पॉजिटिव रहता है, नेगेटिव रहता है और जीरो रहता है। ओके डेविएशन द चेंजेस मैक्सिमम साइज द मैक्सिमम अपर लिमिट मैक्सिमम लिमिट एंड द बेसिक साइज दैट इज कॉल्ड डेविएशन। मैक्सिमम साइज मैक्सिमम बेसिक साइज फ्रॉम द योर मैक्सिमम लिमिट दैट इज योर डेविएशन। क्लियर, डेविएशन मीन्स जो चेंजेस होता है दैट इज योर डेविएशन। टॉलरेंस क्या हो गया, टॉलरेंस हर चीज में देखिए ये याद रखिए टॉलरेंस एक तो शाफ्ट में टॉलरेंस होता है, एक तो होल में भी टॉलरेंस होगा, लेकिन दोनों टाइप को फिटिंग करने के टाइम में जो क्लियरेंस रहेगा, जो गैप रहेगा, जो परमिसिबल गैप रहेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे अलाउनेस, उसको हम लोग क्या बोलेंगे अलाउनेस। सो टॉलरेंस और अलाउनेस में कभी कंफ्यूज नहीं होगा, अलाउनेस कैन बी पॉजिटिव और नेगेटिव, टॉलरेंस कैन ओनली पॉजिटिव, इट इज इंडिकेट बाय द नंबर्स। क्लियर, थैंक यू। नेक्स्ट वन, द नंबर ऑफ द फंडामेंटल टॉलरेंस इन इंडियन स्टैंडर्ड सिस्टम, फंडामेंटल जो टॉलरेंस है कितना है 18 है, फंडामेंटल डेविएशन कितना है 25 है। क्लियर, ये चीज गलती मत कीजिएगा, टॉलरेंस फंडामेंटल तो फंडामेंटल पढ़ लिए तुरंत 25 मार देने, फंडामेंटल डेविएशन पूछा है या टॉलरेंस पूछा है, फंडामेंटल टॉलरेंस दैट इज 18, IT01, IT0, IT12, IT16। देन नेक्स्ट वन 84B आंसर है, इन होल बेसिस सिस्टम द लोअर डेविएशन ऑफ होल इज क्या 0 mm, 0.1 mm, 1 mm, 0.01 mm। सो 0 mm लोअर डेविएशन क्या रहेगा आपका, लोअर डेविएशन क्या रहेगा आपका, कोई होल बेसिस है तो होल बेसिस में क्या रहेगा, होल बेसिस का जो ये है वो जीरो लाइन को टच करेगा, ये आपका जीरो लाइन हो गया, इसका लोअर डेविएशन क्या हो गया जीरो, होल बेसिस में आपका लोअर डेविएशन जीरो रहेगा, शाफ्ट बेसिस में इसका अपर डेविएशन जीरो रहेगा। 50 बार इसको हम बोल चुके हैं लेकिन इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, बढ़िया से पढ़िएगा, हर चीज एग्जाम में आता है, बहुत बेसिक चीज है। होल सिस्टम में कौन सा चीज कांस्टेंट रहता है, होल कांस्टेंट रहता है, वेरिएबल कौन रह गया शाफ्ट रह गया, शाफ्ट बेसिस में क्या होता है शाफ्ट कांस्टेंट रहता है, होल वेरिएबल हो गया। क्लियर, एक क्वेश्चन में हम चार चार क्वेश्चन बता रहे हैं, उसमें अगर आप जो पढ़ाकू लड़का रहेंगे या थोड़ा ट्रिकी लड़का रहेंगे तो सर क्या बोल रहे हैं उसको लेके समझ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वन, फिलर मटेरियल यूज फॉर द ब्राजिंग, फिलर मटेरियल फॉर द ब्राजिंग ये रहेगा अबव 450, फिलर मटेरियल जो रहेगा ब्राजिंग का जो रहेगा ये रहेगा फिलर मटेरियल फॉर ब्राजिंग नॉन फेरस अलॉय विद द मेल्टिंग पॉइंट अबव 450, नॉन फेरस मेटल अलॉय विद मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पे 450 दिया नहीं है, 450 रहेगा अबव द 450 आपका रहेगा। ओके, नॉन फेरस मेटल आपका जो रहेगा मेल्टिंग पॉइंट कितना रहेगा अबव 450 रहेगा, अबव 450 हमें छूट गया है। ठीक है, कोनिकल पॉइंट ऑफ द लेज सेंटर अभी मैं बता रहा था, कोनिकल सेंटर लेज सेंटर कितना रहेगा 60 डिग्री। क्लियर, सेंटर का कितना रहेगा 60 डिग्री। बोथ Which of the lead center generally used for taper turning? Which of the lead center generally used for the taper turning? देखो ये head center जो है वो turning के टाइम में आपको use नहीं हो रहा है, वो supporting कर रहा है। Half center क्या कर रहा है? Half center क्या कर रहा है? Facing के टाइम में operation use होता है। Half center can use at the time of the facing. Facing के लिए हम लोग क्या करेंगे? Half center use करेंगे। Ball point use करेंगे हम लोग क्या? Taper turning के लिए। So 88 का answer रहेगा C। और सेल्फ ड्राइविंग सेंटर जो है वो कहाँ पे लगेगा? सेल्फ ड्राइविंग सेंटर इज कनेक्टिंग विद द हेडस्टॉक, फुल पार्ट को कोई सिलिंड्रिकल सरफेस को करने के लिए इसको हम लोग सेल्फ सेंटरिंग यूज करते हैं और इसको हेडस्टॉक में यूज किया था। इट इज नॉट यूज फॉर द हैवी ड्यूटी, इट इज यूज फॉर द लाइट ड्यूटी। एक ही क्वेश्चन में कितना हम बता रहे हैं, हाफ सेंटर किसमें यूज हो रहा है इसको याद रखिए, फेसिंग के लिए यूज होता है। डेड सेंटर किस लिए यूज होता है? सपोर्ट के लिए यूज होता है। बॉल पॉइंट किस लिए यूज है? टैपर पॉइंट। हम क्वेश्चन मिला आंसर ABCD कर दिया तो हो गया क्वेश्चन, ये नहीं रहता है डिस्कशन। डिस्कशन ये था हर चीज को, चार जो ऑप्शन है उस ऑप्शन को अगर हम लोग बारीकी से पता कर लिए ना,
इसका क्या क्या यूजेस है उसके बाद दोबारा आपको पढ़ने का नहीं पड़ेगा। जितना आप जितना हम आपको करा लेंगे इसका इसरो के लिए ना, उतना में आपका चैप्टर ही कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट वन द मल्टी पॉइंट कटिंग टूल यूज ऑन ए सेंटर ऑफ द एक्सटर्नल वी थ्रेड। मल्टी पॉइंट कटिंग टूल, देखो नॉलिंग टूल क्या है, नॉलिंग टूल कभी थ्रेड बनाता नहीं है, इज ए फॉर्मिंग टूल, नॉलिंग इंपॉर्टेंट कटिंग टूल ऑफ द लेद यूज इन ए सेंटर ऑफ द एक्सटर्नल वी थ्रेड इन ए लेद, लेद में। ओके, सो नॉलिंग टूल क्या है, नॉलिंग टूल हम लोग का कभी थ्रेड बनाता नहीं है, इट इज ए फॉर्मिंग टूल। ओके, देन लेड डॉग क्या है, इट इज ए सपोर्टिंग पार्ट, लेड डॉग हम लोग क्या करते हैं, सपोर्टिंग पार्ट करता है जॉब को, जॉब को होल्डिंग के लिए सपोर्टिंग के लिए करता है लेड डॉग। उसके बाद आता है चीजर, चीजर क्या होता है, इट कैन यूज टू कट द थ्रेड। अगर इस जगह में चीजर के जगह में हैंड चीजर दे दिया, याद रखिए चीजर के जगह में हम लोग क्या कर दिया, हैंड चीजर दे दिया। What is the use of the hand scissor? It can finishing the thread. It can only removing the chips. It never used for cutting. It can use for the removing the chips, finishing the thread. ये आ जाएगा। अगर scissor दे दिया, तो it can be cutting the thread. Okay. Next one. Next one. For forming the long taper with small taper angle, the method of the taper turning employed, that is your offset tailstock method. Offset tailstock method. The offset tailstock method is only used for the external taper turning. And और जितना भी आपका है, swivel type हो गया, form tool हो गया, combination of the cross layer to the slide हो गया, compound slide movement हो गया, इस सब में external plus internal है. External plus internal है. Only इसमें आपका लास्ट वाला क्या हुआ, कौन सा वाला, सचिन कुमार, लेड डॉग में, डॉग में मतलब क्या होता है, लेड डॉग इज ए कैरिंग, लेड डॉग क्या होता है, कैरिंग कहता है, लेड डॉग जो होता है, लेड डॉग जॉब का जो लेंथी जॉब है, ओवरहैंगिंग जॉब है, जो ओवरहैंगिंग जॉब को हम लोग तो सी टाइप का स्क्रू रहेगा, उस स्क्रू में हम लोग क्या करें, इसका ऊपर एक तो प्लेट देके हम लोग उसको हैंगिंग करके स्क्रू करके इसको टाइट करके रखेंगे। ठीक है, ये लेज जॉग हम लोग को क्या करेगा, जॉब को होल्डिंग करेगा, जॉब को फेस प्लेट के साथ होल्डिंग करेगा, ये लेज जॉग का काम है, लेज जॉग को लेज कैरियर भी बोल सकते हैं। ठीक है, सो लेज जॉग हम लोग क्या करेगा, जॉब को होल्डिंग करके रखेगा। नेक्स्ट वन, ये आपका आ गया ऑफसेटिंग टेलस्टॉक मेथड में आपका आ गया द प्रपोज ऑफ द रिलीफ ग्रुप। ये बहुत बार लास्ट क्लास में भी, निमिका क्लास में भी एग्जाम हुआ था, पहले एक क्लास में डिस्कशन किया था, इंश्योर टू कॉन्टैक्ट बिटवीन द सरफेस विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन। रिलीफ ग्रुप में हम लोग एक ग्रुप देता है जिसमें हम लोग का इजीली पास थ्रू कर सकते हैं, कोई चीज को हम लोग पास कर सकते हैं, दैट इज कॉल्ड योर कॉन्टैक्ट बिटवीन द सरफेस विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन, विदाउट एनी ऑब्स्ट्रक्शन। क्लियर, आंसर इज योर बी 91 बॉम्बे। नेक्स्ट वन, द इंस्ट्रूमेंट यूज टू क्विक चेकिंग ऑफ सीट थिकनेस, सीट थिकनेस जान लेंगे। देखिए यहाँ पे फिलर गज को बहुत बार, फिलर गज है तो उसमें गैप होगा, एक तो सीट बोला है, सीट मतलब कोई लोहा का जो चादर है उसको बोला है, तो फिलर गज एंड फिलेट गज, ड्रिल गज एंड स्टैंडर्ड वेयर गज। सो ड्रिल गज में ड्रिल का डायमीटर होगा, फिलर गज में हम लोग कनकेव एंड कनकेव सरफेस माप सकते हैं, रहा स्टैंडर्ड वेयर गज, दैट इज कैन यूज फॉर चेकिंग द थिकनेस। ये स्टैंडर्ड वेयर गज, ये एक गज है, इसको याद रखिए, द गज विच कैन यूज फॉर बोथ मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल, इट इज यूज फॉर बोथ मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल। सो मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल बोले इसमें क्या हो गया, वेयर का डायमीटर नापना है, इसी में जाएगा। अगर सीट मेटल थिकनेस नापना है तो इसी में जाएगा। इसका खासियत क्या रहता है, इसका खासियत यही है कि इसका नंबर जैसे जैसे बढ़ते जाएगा थिकनेस वैसे वैसे घटते जाएगा, ये चीज याद रखिएगा। नंबर जैसे मान लीजिए, मैं बहुत सारे एग्जाम क्लास में बताया हूँ, 24 का गज है, 24 का एक तो नंबर है सीट मेटल का, और एक तो 12 का, 18 का सीट मेटल है, तो कौन सा मेटल मोटा होगा, 18 होगा, जितना नंबर डिक्रीज होगा उस हिसाब से थिकनेस मतलब उसका बढ़ेगा। ठीक है, नंबर घटा थिकनेस बढ़ा, हो गया। नेक्स्ट वन,
कास्टर नॉर्मली टॉर्न कैसे होता है? बाय द ड्राई विथ एनी कोलांट, बाय विदाउट एनी कोलांट, अप्लाइंग द सोल्यूबल ऑयल्स, अप्लाइंग द स्ट्रेट कटिंग ऑयल्स एज ए कोलांट. सो आंसर इज योर बाय विदाउट एनी कोलांट. कास्टर में हम लोग कोलांट नहीं दिया जाता है. क्यों नहीं दिया जाता है? द ग्राफाइट इज ए फ्री फॉर्म एंड ग्राफाइट इज ए सॉलिड लुब्रिकेंट. सो उसमें लुब्रिकेंट है ऑलरेडी, इसलिए हम लोग इसको कोई कोलांट या कोई पानी हम लोग यूज नहीं करते हैं बेसिकली. नेक्स्ट वन, कास्ट आयरन इज नॉर्मली टॉर्न. ये तो हो गया. नेक्स्ट वन, पॉइंट एंगल इज जनरली प्रपोज द ड्रिल बिट इज, पॉइंट एंगल ऑफ जनरली प्रपोज इज 118 degree. ये आपको याद रखिए, पॉइंट एंगल हम बताए थे कुछ चीजें क्लास में, ड्रिलिंग क्लास में पॉइंट एंगल आपको बताए थे. पॉइंट एंगल जो होता है आपका ड्रिल का, जैसे ये हो गया, ये पार्ट हो गया है, ये जो पार्ट है इसका जो एंगल है ये कितना है, 118 degree है. ठीक है, अगर वन साइड एंगल पूछा है 59 degree, इसको याद रखिएगा, वन साइड एंगल पूछा है तो उसको क्या करेंगे, 59 degree याद करके रखिएगा उसको. नेक्स्ट वन, नेम ऑफ द ओर व्हिच इज नॉट, नेम ऑफ द ओर व्हिच इज नॉट यूज फॉर द मार्किंग मेकिंग द आयरन्स, लिमोनाइट, हेमाटाइट, मैग्नेटाइट, पेराइट, सेडेराइट. इतना ही चीज है आपका. आयरन का ओर क्या क्या है? हेमाटाइट हो गया, लिमोनाइट हो गया, मैग्नेटाइट हो गया, सेडेराइट हो गया, आपका पेराइट हो गया. ये बार बहुत एग्जाम में आता है. व्हिच ऑफ द आयरन ओर्स, आयरन कॉम्बिनेशन मेकिंग द सल्फर, दैट इज कॉल्ड पेराइट, FeSO2. पेराइट, उसमें सल्फर का कंटेंट ज्यादा रहता है. सेडेराइट में आप लोगों का कार्बन का कंटेंट ज्यादा रहता है, FeCO3. ओके, सो इसमें क्या दिया, नेम ऑफ द ओर व्हिच इज नॉट यूज, तो कौन सा वाला यूज नहीं होता, एल्युमिनियम का बॉक्साइट है, बॉक्साइट इसमें आयरन में क्या काम है, सो यू कैन उसको निकाल देंगे, आंसर रहेगा बॉक्साइट. क्लियर, नेम ऑफ द ओर व्हिच इज नॉट यूज फॉर मेकिंग द थ्रेड यूज इन ए कार्पेंटर वाइस, दैट इज कॉल्ड योर सॉ टूथ थ्रेड, और उसको क्विक रिलीजिंग थ्रेड में हम बोल सकते हैं, उसको जल्दी खोलना, यूनिट डायरेक्शन में काम करेगा, जल्दी खोलना है जल्दी बंद हो सकेगा, दैट इज कॉल्ड योर सॉ टूथ थ्रेड यूज इन ए कार्पेंटर वाइस, यूज इन ए कार्पेंटर वाइस, दैट इज योर सॉ टूथ थ्रेड. नेक्स्ट वन इज योर इरेगुलर शेप ऑफ द एसेंटिंग टर्निंग कैन हेल्ड बाय द फोर्जर चौक. फोर्जर चौक में हम लोग इरेगुलर होगा कोई सिलिंड्रिकल होने से, फोर्जर चौक में हम लोग होल्डिंग करेंगे, डेड सेंटर हो गया, स्टेडीनेस क्या हो गया, स्टेडीनेस लेद के जॉब को सपोर्ट करेगा. स्टेडीनेस दो प्रकार का होता है, एक तो फिक्स स्टेडी, एक तो मूविंग स्टेडी. मूविंग स्टेडी और ट्रैवलिंग स्टेडी बोल सकते हैं. फिक्स स्टेडी को हम लोग क्या करेंगे, लेद बेड में करेंगे, और जो मूविंग स्टडी है, जो ट्रैवलिंग स्टडी है, उसको हम लोग सैडल में उसको यूज करेंगे, फुल लेंथ उसको सपोर्ट किया जाए करेगा. ठीक है, इसको लेट क्लास में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे बढ़िया से. हो गया, सो इरेगुलर एबिलिटी ऑफ द मेटल टू बी विदस्टैंड द शॉक एंड इंपैक्ट. एबिलिटी ऑफ द मेटल विदस्टैंड शॉक, शॉक मतलब झटका देना, विद इंपैक्ट बहुत जल्दी आना या सडनली कोई लोड आ जाना, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे. देखो ब्रिटलनेस, ब्रिटलनेस का क्या प्रॉपर्टी है, इट इज द प्रॉपर्टी ऑफ द मेटल बाय वर्च्यू ऑफ व्हिच मेटल कैन बी ब्रेक इनटू स्मॉल पीस. को मारने से वो थोड़ा टूट जाएगा, उसको हम लोग बोलेंगे ब्रिटलनेस. ओके, उसके बाद टफनेस, आंसर रहा आपका टफनेस. हार्डनेस क्या रहा, द एबिलिटी टू अब्सॉर्प्शन, मेटल को अब्सॉर्ब करके रखेगा या उसको सहना का शक्ति अच्छा रहेगा, उसका कटिंग एबिलिटी अच्छा रहेगा, मेटल को स्क्रैच करने से स्क्रैच कर सकता है, पेनिट्रेट कर सकता है, कटिंग कर सकता है, दैट इज योर प्रॉपर्टी ऑफ द हार्डनेस. एंड लास्ट वन इज द डक्टिलिटी, इज द प्रॉपर्टी ऑफ द मेटल बाय वर्च्यू ऑफ व्हिच मेटल कैन बी ड्रॉन इनटू ए वायर. मेटल कैन टू ए ड्रॉन इन टू ए वेयर, हम लोग इसको वेयर जैसे हम लोग खींच के कर सकते हैं. ये रहा आपका डॉक्टिलिटी प्रॉपर्टी. ठीक है, तो आंसर रहेगा इसका कितना, टफनेस. देखिए, इफ द होल साइज इज 0.0025 एंड द शाफ्ट साइज इज 0.007 एंड द मैक्सिमम क्लियरेंस. इसमें क्या है, मैक्सिमम क्लियरेंस क्या है, मैक्सिमम क्लियरेंस क्या है, मैक्सिमम क्लियरेंस क्या है, मैक्सिमम होल
माइनस मिनिमम होल, ये आपका आ गया क्वेश्चन, मैक्सिमम होल एंड द मिनिमम होल। तो मैक्सिमम होल आपका कितना है इसमें 20.021, मैक्सिमम होल कितना है 20.021, तो 20.021। मिनिमम होल कितना है आपका, मिनिमम क्या है 0.02, मिनिमम कितना आ गया 0.02। सो आपका आ गया 20 माइनस कितना रहेगा 0.02 आपका आ गया है, यहां पे आ गया 8 × 19.98, सो 19.98 इसको अगर हम कर देंगे इसका कितना आ जाएगा 0.041 mm, ये आपका आ गया आंसर। इसको खाली याद रखिएगा, मैक्सिमम क्लियरेंस पूछा है तो मैक्सिमम होल मिनिमम शाफ्ट, मैक्सिमम होल मिनिमम शाफ्ट, मैक्सिमम होल एंड मिनिमम शाफ्ट, दैट इज योर मैक्सिमम मिनिमम क्लियरेंस, मिनिमम होल मैक्सिमम शाफ्ट। मिनिमम क्लियरेंस में क्या होगा, मिनिमम होल एंड मैक्सिमम शाफ्ट, ये चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट वन, द कॉनकेव फेस ऑफ द टर्निंग कॉजेस ड्यू टू, कॉनकेव, कॉनकेव फेस तीन चीज इसमें होता है, हम बताए थे आपको क्लास में, कॉनकेव कन्वेक्स एंड पिप लेफ्ट इन सेंटर, तीन चीज, पिप लेफ्ट इन सेंटर, पिप जो होता है लेफ्ट इन सेंटर क्या होगा, इफ द टूल इज नॉट परफेक्ट हाइट, अगर परफेक्ट हाइट में नहीं रहा तो पिप लेफ्ट इन सेंटर, परफेक्ट हाइट में नहीं रहा तो पिप लेफ्ट इन सेंटर, परफेक्ट हाइट में नहीं रहा, पिप लेफ्ट इन सेंटर, इन सेंटर में कोई सेंटर में क्या होगा, नॉट परफेक्ट हाइट या सेंट्राइज नहीं होगा, जॉब अगर सेंटर नहीं है तो पिप लेफ्ट इन सेंटर, कॉनकेव, कॉनकेव में क्या होगा और कन्वेक्स, कन्वेक्स में क्या होगा, द टूल इज ब्लॉन्ट, टूल अगर ब्लॉन्ट है, टूल इज ब्लॉन्ट है मतलब एज उसका है खराब हो गया है टूल का, तो दैट इज कॉल्ड कॉनकेव। और आपका जो कॉनकेव, जो कॉनकेव रहेगा, इम्प्रॉपर क्लैंपिंग ऑफ द टूल, आंसर रहेगा ए, 100 का ये रहेगा, इम्प्रॉपर क्लैंपिंग मतलब हिल रहा है, इम्प्रॉपर क्लैंपिंग, अगर टूल आपको हिल रहा है तो क्या होगा, कॉनकेव होगा। देखिए एग्जाम्पल, देखिए कोई चीज ऐसा हाथ है मेरा, तो इसमें क्या है, टूल स्विंगिंग हो रहा है, टूल जैसे हिलेगा ना तो क्या करेगा, डिगिंग करेगा, वो धीरे धीरे क्या करेगा, खुदाई शुरू कर देगा, जब खुदाई शुरू कर देगा तो ऐसे गड्ढा जैसा बन जाएगा, ये आपका कॉनकेव हो गया। अगर ब्लॉन्ट है, ये अगर घूम रहा है, एज घूम रहा है, कटिंग टूल घूम रहा है, कटिंग नहीं कर रहा है, तो खाली साइड से क्या करेगा, मेटल को रिमूव करेगा, सेंटर पार्ट को बाहर निकल जाएगा, तो आपका कन्वेक्स हो जाएगा। पिप लिफ्ट इन सेंटर में क्या हो जाएगा, पिप लिफ्ट इन सेंटर में क्या होगा, अगर परफेक्टली सेंट्राइज नहीं किया है जॉब को, परफेक्ट हाइट में नहीं है, तो छोटा सा एक पाइप जैसा आपका रह जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट वन, होल डेजिग्नेटेड, तो टॉलरेंस क्या है, मैक्सिमम होल मिनिमम होल, अगर इसमें आपको क्या दिया है, प्लस प्लस में दिया है, तो दोनों को आपको ऐड कर देना है, टॉलरेंस का ये सबसे इजी फॉर्मूला है, अगर ये फॉर्मूला आप याद कर रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो आपको इसको भी याद रखिएगा क्या करना है, है ना, 25, 28 + 0.5 - 0.5 दिया, तो इसको हम लोग मैक्सिमम निकाल देंगे, कितना आएगा 25.0, मिनिमम आ जाएगा कितना आपका, मिनिमम आपका आ गया कितना 27.95। ठीक है, ये आपका आ गया मिनिमम आ गया, तो ये जो मिनिमम और मैक्सिमम दोनों को अगर यह कर देंगे तो आपका 1 आ जाएगा आंसर, तो ये आपका आ जाएगा हो गया कितना 1 में होगा। अगर ऐसे दिए हैं, सबसे इजी फॉर्मूला याद रखिए, अगर प्लस माइनस में है, प्लस माइनस में है और दोनों सेम है, तो उसको ऐड कर दीजिएगा, उसको क्या करेंगे हम लोग, ऐड कर देंगे उसको, ऐड करने से हम लोग को क्या होगा, मिल जाएगा हम लोग का जो है क्या है, टॉलरेंस, और नहीं तो उसको ट्रेडिशनल मेथड याद रखिए, मैक्सिमम माइनस मिनिमम, मैक्सिमम क्लियरेंस निकालेंगे, मैक्सिमम साइज एंड मिनिमम साइज दोनों निकाल देंगे, बेसिक साइज के ऊपर जो डेविएशन दिया गया है मैक्सिमम और मिनिमम करके उसको माइनस कर देंगे, उसमें लेंदी प्रोसेस होगा, प्रोसेस को क्योंकि कंपटीशन एग्जाम में हम लोग को टाइम बहुत कम है, तो प्लस प्लस माइनस में दिया है, दोनों का सेम डिजिट है, तो यू कैन बी आर वन। ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज
हिटिंग टी कैपिटल एच स्मॉल जी सिक्स। सो ये क्या आ जाएगा, कैपिटल एच हम लोग किसमें आ जाता है, स्मॉल जी एच है तो किसमें आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा क्लियरेंस फिट में। जी है, जी मतलब होल बेसिस क्लियरेंस फिट। थर्टी क्या है, बेसिक साइज है। थर्टी क्या है, बेसिक साइज है। एच क्या है, आपका होल बेसिस है। और जी जो है आपका सांप का जो डेविएशन है वो किसमें आ जाता है, हम लोग का क्लियरेंस फिट में आ जाता है। आंसर हो गया 102 का क्लियरेंस फिट। नेक्स्ट वन, नेक्स्ट, ओके, इतना क्लास था ना। सो थैंक यू फॉर गिविंग यू टाइमिंग, एंड जो नेक्स्ट जो रहा उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। और आपका कमिंग देखिए, आपका अभी आ जा रहा एग्जाम, आपका अभी यूपी का आप देख रहा था, यूपी का आ गया है आपका जो बोरिंग, बोरिंग का जो बी यूपी का एसएससीसी उसका जो था, एसएससीसी का बोरिंग का जो बोरिंग टेक्नीशियन का जो था 400 समथिंग था, उसका एग्जाम आ रहा है। टाटा का हाल ही में 11 को लिंक दे देगा, उसका 14 को एग्जाम है, टाटा का भी एग्जाम है, इसरो का तो एग्जाम कंटिन्यू लगे रहेगा, आपका एग्जाम है। उसके बाद मेट्रो का आ गया एग्जाम, हर एग्जाम है। तो पढ़ाई अब लॉकडाउन के बाद जितना जल्दी जल्दी पढ़ाई करेंगे, जितना आप लोग हम लोग को कोऑपरेट करेंगे, हम लोग उतना आपको बढ़िया से क्वेश्चन बना के देंगे, जो भी आपको प्रोवाइड होगा देंगे। इसीलिए जैसे जैसे जल्दी जल्दी आप सर इसको डाउनलोड कीजिए, अनलोड कीजिए, आपका प्ले स्टोर से जाके कीजिए और करके इसको, तो सब इसरो का भी पैकेज है 149, उसको भी आप कर सकते हैं। उसको करके जितना जल्दी करेंगे उतना हिसाब से हम लोग को पढ़ने में सुविधा रहेगा आपको, और लिंक हम उतना ही जल्दी प्रोवाइड करेंगे आपको। हर चीज़ का पीडीएफ भी मिल जाएगा, हर चीज़ का डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया जाएगा, कैसे कैसे क्या क्या एग्जाम है, क्या क्वेश्चन है, हर चीज़ को हम लोग क्या करेंगे, रेडी करके रखेंगे। ठीक है, थैंक यू फॉर गिविंग योर टाइम्स, एंड थैंक यू। जो जो क्वेश्चन रहा उसको हम लोग फिर उसको याद करेंगे, और जो जो रहा टेस्टों का कुछ प्रॉब्लम है, जो जो प्रॉब्लम बेसिस है उसको हम लोग नेक्स्ट ईयर में कंप्लीट करेंगे। ठीक है, ओके, थैंक यू।